देखो जी वाइपर चल रहा है फुल ते वाइपर चल रहा है, फिर भी बारिश देख रहे हो तुसी, नज़र कुछ नहीं आ रहा। इतने इतनी तेज बारिश आ रही है, मतलब अलग ही फिजा का नज़ारा है। वाह जी वाह, हिल स्टेशन बन गया दिल्ली। वाह जी, रियली अमेजिंग अल्टीमेट। देखो जी, इंजॉइंग इन रेनी वेदर। वाह, देखो नज़र नहीं आ रहा कुछ भी, अगर मैं वाइपर बंद करता हूँ ना तो कुछ भी नहीं आ रहा। वेरी डिफिकल्ट, वेरी कुदरत के रंग है जी, फील्स अल्टीमेट। वाह जी वाह, क्या बात है। देखो कुछ फुल से है वाइपर, इस तो तेज वाइपर हो ही नहीं सकते। टेक केयर, enjoy every moment of life.